तो कैसे आप सब लोग, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज हम ना ही अभी गेमिंग करेंगे। मैंने सोचा कि मैंने थोड़े दिन पहले मेरी कार आई थी मेरे घर पे। उस टाइम मैं नानी के घर गया था, ठीक है। वेकेशन तब ऑफ हो गई मेरी, बट उस टाइम पे नानी के घर गया था तो यही आ गया। इसलिए आज मैंने इसे पहले निकाल के चेक किया था, क्या पता स्कैम ना हो जाए। तो ठीक है, ले आता उसे। रुको, तो ये अपनी गाड़ी है, ठीक है। एक सेकंड, उल्टा है, सीधा करते हैं। हाँ, तो ये अपनी गाड़ी है गाइस। तो भाई इसको क्या ही बोलूँ मैं, मतलब भाई बहुत तगड़ी है ये। ओ भाई साहब, ये बहुत ज़्यादा ही तगड़ी है। ये बट वैसे मेरे छोटे भाई की मैंने उससे ली है। हाँ, ये इससे पीछे से वाटर मिलता है पानी डाल के। हाँ, इससे पहले वो अडेप्टर दिख रहा है, वो ब्लू उसमें, हाँ उसमें वो इसकी बैटरी चार्ज हो रही है। अब तुम सोचोगे कि भाई उसमें बैटरी कैसे चार्ज हो रही, भाई वो इतनी छोटी सी बैटरी इसकी कैसे हो सकती है? एक सेकंड, इसकी कैसे हो सकती है? हाँ भाई, वो इसकी बैटरी है, वो इसकी ही बैटरी है भाई। इस इतनी बड़ी सी गाड़ी की इतनी छोटू सी बैटरी। चलो भाई इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं वापस। मैं ऐसे ही छोड़ के चला गया था यार, इसे भी बुरा लगा होगा कि इसके खुद के मालिक इसे छोड़ के। एक सेकंड, ए भाई टिक जा। चलो कोई बात नहीं, इसे ऐसे ही एक हाथ से निकालना पड़ेगा। अरे यार, ये इसका रिमोट, अभी सारी चीज़ दिखाऊंगा इसकी मैं। निकलो यहाँ से, हमारी मेन चीज तो अब निकली ना मेरे भाई। उसके साथ पता नहीं ये भी आया, इसके हाथ से कनेक्ट होता है, बट आई डोंट नो इसे कैसे चलाते, तो इसे अंदर ही रखते हैं। हटो यहाँ से, जल्दी यहाँ से हटो। हाँ तो भाई देखो, इसका आगे का लुक ऐसा है, पीछे से है, साइड से ऐसा। ये है ना, ये जगह, इसे याद रखना बस। और इसका इधर से पानी डलता है, पता नहीं क्यों, इसका ऑयल का चक्कर नहीं है, तो इलेक्ट्रिक है भाई। ओके, इसमें पानी बताओ क्यों डलता है इधर से, क्योंकि भाई यहाँ से ब्लू सी एक वो निकलती है, क्या कहते हैं, ब्लू सी, हाँ लाइट, ये इस, और यहाँ से स्प्रे की तरह आता है पानी, ठीक है। और ये है इसका रिमोट, इधर से ऊपर नीचे, तो मतलब बहुत बढ़िया है गाड़ी। तो मैं कह रहा हूँ इसकी एक सेकेंड, हाँ मैम था जो उसकी बैटरी, चलो वो लेके आ, चलो एक सेकेंड, चलो मैं ले आया हूँ वहाँ से। एक मिनट दूर हो गया, वेट अ मिनट। हाँ, ये इसकी बैटरी। तो भाई तुम्हें भी लग रहा होगा, हाँ जी इतनी छोटी बैटरी, और भाई इसकी यूएसबी है, और ये है ना, ये इसे प्रेस करो और इन दोनों को भी प्रेस करो, ये निकल जाएगी यूएसबी। तो
ये भी काम की नहीं, इसे डिवाइस रख दो। ये काम की है भाई बैटरी, हटो। इसके नीचे का पार्ट है ना, एक मिनट भाई, स्क्रू ड्राइवर देना। एक सेकंड बस, स्क्रू ड्राइवर लेके ओपन कर दो। एक सेकंड, हम लोग ऐसे चल गई, मैंने स्क्रू ड्राइवर से निकाल दिया। तो चलो इधर से इसे जोड़ते हैं। अरे भाई उल्टा जुड़ेगा क्या? ओह लाइट जल चुकी है गाइस। बंद करते हैं पहले से, इसे सही से फिट करते हैं इसकी बैटरी को। और वैसे बंद करने का टाइम भाई। चलो तो गाइस मैं इसका ये भी लगा चुका है। चलो पहले नीचे से इसे ऑन करते हैं। एक सेकंड भाई, इसकी आई सकती है आगे में, मतलब भाई मुझे समझ में नहीं आया। ये पिंक, मतलब वीडियो में तो तुम्हें रेड दिख रहा होगा, बट ये पूरा पूरा पिंक है लिटरली भाई। पता नहीं, जब मैं बंद करा था तब तो ये वो, अगर मैं बंद करता हूँ ना, ये मतलब लाइट चेंज करता हूँ ना, तो ये रेड दिखता है, और लाइट जलने के बाद पिंक। व्हाट? कमेंट में बताना भाई ये क्या है। ठीक, तो ये है मेरी गाड़ी, उसका कंट्रोलर वो रहा, इसे भी ले आते हैं। चलो आजा। तो तुम देख ही सकते हो भाई, ये नहीं है, इसको इधर कर दो। अरे भाई भाई भाई, आराम से समझ गया भाई, बट आराम से, ज़्यादा तेज भी नहीं, ज़्यादा कम भी नहीं। अरे भाई ये गिर जाता है एक तो कैमरा। ये लाइट बंद करते हैं पहले, ऑफ। चलो वैसे भी इसकी लाइट ही इतनी ब्राइट हो रहा है तो क्या ही जरूरत। देखो यहाँ से ये, अगर मैं तुम्हें हर चीज़ दिखाता हूँ, अगर मैं इसे ऐसे करता हूँ ना, ये भाई पागल हो गई, ये पागल हो चुकी है भाई। देखो भाई ये ड्रिफ्ट एक्सट्रीम स्पीड। ओके, इसकी स्पीड भी अभी टेस्ट करेंगे। तो भाई ये सुपर कार, मतलब लगती है F1 है, बट मैं तो इसे सुपर कार ही बोलूँ। ये हुई आगे, ये हुई पीछे। अरे भाई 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 भाई, गिर जाएगा भाई, गिर जाएगा आराम से। और ये दोनों ऊपर के बटन है ना, ये और ये इसे ड्रिफ्ट मरवाते हैं। ठीक है, दिखा तो एक बार एक कैमरा, ये जो कैमरा सेट कर देता हूँ। कहाँ करूँ एडी बॉय, इधर आ, सेट रखिए यार। मुझे डर लग रहा है गिर जाएगा। इसके पीछे कुछ और मतलब फिनिट करेगा ना भाई। आ रहा है ना पूरा वीडियो? आ गया ये, इसका ये भाई, तो तुम देख सकते हो, ये नहीं, ये बटन, इससे इसकी लाइट है वो करती है, अलग अलग बदलती है। ये एसओएस लाइट पता नहीं क्यों ही दी है, ये अभी ब्लिंक करेगी थोड़ी धीरे धीरे ये। और इसकी लाइट, मैं तो कहता हूँ लाइट रखते हैं। दूसरा ये ऑप्शन, ये वाला बटन, मतलब ऑप्शन बटन, पहला गाना, भाई इसमें क्या गाने हैं लिटरली, दूसरा, तीसरा, चौथा है ही नहीं, वाह 3 ही गाने। और इसको होल्ड करते हैं तो इसकी आवाज़ बढ़ती रहती है। इसकी लास्ट में प्राइस भी बताऊंगा, देखते रहना। तो भाई इसकी आवाज़ मगर एक्सट्रीम करके सुनाऊंगा, बट लास्ट में सारी चीज़ें, अभी तो काम पे आते हैं। जो मैंने तुम्हें बताया था स्प्रे, वो बीच का बटन है,
ये तो बात है। एक सेकंड इसको पीछे का दिखाते हैं। ये पीछे से लाइट जल रही है ना भाई। भाई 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 सेट नहीं रख पा रहा यार। तुम इतनी देर से क्या देख रहे थे? तुम सीलिंग देख रहे थे भाई। भाई वीडियो बन रही है, वीडियो को ऐसे की वीडियो की ऐसी की तैसी कर दी यार। दिमाग खराब। इसको आराम से सेट कर दे मेरे भाई। काम करते नीचे ही रखना पड़ेगा यार। मैं चाहता तो नहीं था बट चलो। देखो भाई तुमने सारी चीजें भाई अब मुझे वापस दिखानी पड़ेगी शुरू से। और मैंने बैटरी से चार्ज किया था मैंने से बैटरी से चार्ज किया था भाई घंटों तक। क्या है भाई ये लिटरली भाई ये क्या है यार। मैंने अभी अभी चार्ज से उतारा था। अभी उतारा था भाई। वरना क्या है दिमाग खराब। हेलो मैंने भी बंद कर दिया। अब चालू करते हैं। नहीं होगा। इसे उठाता हूँ। भाई क्या है ये चीज लिटरली। भाई ये क्या है यार दिमाग खराब। भाई वेट करो यार थोड़ी देर। इसकी बैटरी भाई यार ये क्या है? स्क्रू ड्राइवर भी यार भाई इसकी बैटरी इतनी। तभी मैं सोचू इतनी छोटी बैटरी। भाई अब जब ये पूरी चार्ज होगी तभी मैं लाऊंगा अगला पार्ट। देखते रहना भाई। अब पता नहीं इसके कितने पार्ट बनेंगे बट आज कल इतने ही